بسم اللہ الرحمن الرحیم ایکسرسائز 1.1 اور کوشچن نمبر 7 سے اسٹارٹ کرتے ہیں کوشچن نمبر 7 میں ہے کہ شو دیٹ دی پیرامیٹرک ایکویشنز ریپرزینٹ دی ایکویشن آف پیرابولا یہ پہلا پارٹ ہے اس کا کہ ہمیں دو پیرامیٹرک ایکویشنز گیون ہیں ایکس از ایکول ٹو اے ٹی اسکوئر اور وائی از ایکول ٹو 2AT ٹھیک ہے یہ دو ہمیں پیرامیٹرک ایکویشنز گیون ہیں اور ہمیں کہا گیا ہے کہ آپ نے شو کرنا ہے یہ دونوں پیرامیٹرک ایکویشنز ایک پیرابولا کی ایکویشن کو ریپرزینٹ کرتی ہیں مطلب کہ وائی اسکوئر از اکول ٹو 4AX کو ریپرزینٹ کرتی ہیں ٹھیک ہے تو اب اس میں اور ان دونوں ایکویشنز میں کیا ڈفرینس ہے وہ دیکھتے ہیں اس میں دیکھیں تو وائی ہے ٹھیک ہے اور یہ کانسٹنٹ ہے ایسے یہ ایکس ہے تو اس میں بھی ایکس ہے اے ہے وائی ہے اور ساتھ میں ٹی بھی ہے ٹھیک ہے ٹی پیرامیٹر بھی ہے تو اس ٹی پیرامیٹر کا ڈفرینس ہے ان دونوں ایکویشن میں سے تو اس ٹی کو ہم ایلیمینیٹ کر لیتے ہیں ٹھیک ہے اس میں سے پھر دیکھتے ہیں کہ یہ کس طرح سے اس کو ریپرزینٹ کرتے ہیں تو اس میں سے ٹی کو ایلیمینیٹ کرتے ہیں پہلی ایکویشن ایکس از ایکول ٹو اے ٹی سکوئر یہاں سے ٹی سکوئر جو ہے ایلیمینیٹ ہو جائے گا ایکس اوور اے اس طرح سے ٹھیک ہے تو دوسری ایکویشن جو ہے وائی از اکول ٹو 2AT یہاں پر دیکھیں تو یہ ہے ٹی ٹھیک ہے یہاں سے ہم کر سکتے ہیں کہ وائی اوور 2A از اکول ٹو ٹی ٹھیک ہے یہ ٹی کو ایلیمینیٹ کیا اور ہم ٹی کا سکوئر بھی لے سکتے ہیں دونوں سائڈ کے ٹی اسکوئر از اکول ٹو وائی اسکوئر اوور 4A اسکوئر ٹھیک ہے اب یہاں سے دیکھیں یہ ایکویشن نمبر 1 اس کو کہہ دیتے ہیں اس کو ایکویشن نمبر 2 کہہ دیتے ہیں ان دونوں ایکویشنز کو کمپیئر کر لیتے ہیں کمپیئرنگ ایکویشن 1 اینڈ ایکویشن 2 دونوں ایکویشنز کو اگر دیکھیں تو دونوں کی رائٹ ہینڈ سائڈ جو ہیں وہ اکول ہیں تو لیفٹ ہینڈ سائڈ بھی اکول ہونی چاہیے تو ہم اس کو لکھ لیتے ہیں ایکس اوور اے از اکول ٹو وائی اسکوئر اوور 4A اچھا اب یہاں پر 4A اسکوئر یہاں پر ڈیوائڈ ہو رہا ہے رائٹ سائڈ پہ اس کو لیفٹ سائڈ پہ لے کے جائیں گے تو ملٹیپلائی کر دیں گے ایکس اوور اے کے ساتھ ٹھیک ہے 4A اسکوئر ملٹیپلائی ہو جائے گا ایکول ٹو وائی اسکوئر اب یہاں سے یہ اے جو ہے اس کے اسکوئر سے کینسل ہو جائے گا اور ہمارے پاس جو ایکویشن بن جائے گی وائی اسکوئر از ایکول ٹو 4AX یہی ایکویشن جو ہے وہ پیرابولا کی ایکویشن ہے جس کو ہم نے شو کرنا تھا کہ ہماری پیرامیٹرک ایکویشن جو ہے وہ ریپرزینٹ کر رہی ہے وائی اسکوئر ایکول ٹو 4AX کو تو یہ ہم شو کر چکے ہیں اس کا جو سیکنڈ پارٹ ہے وہ اس میں بھی ہمیں دو پیرامیٹرک ایکویشنز گیون ہیں اور ہمیں کہا گیا ہے کہ آپ نے شو کرنا ہے کہ یہ ایلپس کی ایکویشن کو ریپرزینٹ کرتا ہے ٹھیک ہے تو جو پیرامیٹرک ایکویشنز گیون ہیں وہ ہے ایکس از ایکول ٹو اے کاز آف تھیٹا اینڈ دوسری جو ایکویشن ہے وائی از ایکول ٹو بی سائن آف تھیٹا کیونکہ یہ دو پیرامیٹرک ایکویشنز ہمیں گیون ہیں اور میں کہا کہ یہ دونوں پیرامیٹرک ایکویشنز ہم نے شو کرنا ہے کہ ایلپس کی ایکویشن کو ریپرزینٹ کرتی ہے ایلپس کی ایکویشن کیا ہے ایکس اسکوئر اوور اے اسکوئر پلس وائی اسکوئر اوور ٹی اسکوئر از ایکول ٹو 1 صحیح اچھا اب یہاں سے ہم دیکھیں ان میں ڈفرینس کیا ہے ایکویشنز میں ڈفرینس کیا ہے تو اس میں ایکس ہے وائی ہے اور اے بی کانسٹنٹس ہیں تو اس میں کیا ہے ایکس ہے اے ہے وائی ہے بی ہے ٹھیک ہے تو لیکن کاس تھیٹا اور سائن تھیٹا یہ اس ان ایکویشنز میں آ رہے ہیں پیرامیٹرک ایکویشنز میں جبکہ ایلپس ایلپس کی ایکویشنز میں یہ نہیں ہے مطلب کہ ڈفرینس ان کا ہے کاس تھیٹا اور سائن تھیٹا کا تو اس کو ایلیمینیٹ کر لیتے ہیں اس میں ٹھیک ہے ایکس اوور اے از ایکول ٹو کاس تھیٹا اور اس ایکویشن میں سے بن جائے گا وائی وائی بی از ایکول ٹو سائن تھیٹا اچھا اب اس کو ہم کمپیئر بھی نہیں کر سکتے دونوں ایکویشن کو کیونکہ کوئی بھی ایک سائڈ ان کی جو ہے وہ ایکول نہیں ہے تو اب ہم اس طرح کرتے ہیں آئیڈینٹی بنا لیتے ہیں صحیح آئیڈینٹی کیسے بنے گی اس کا بھی اسکیئر لے لیتے ہیں اس ایکویشن کا بھی اس ایکویشن کا بھی اسکیئر لے لیتے ہیں اور دونوں کو ایڈ کر دیتے ہیں ٹھیک ہے تو یہ بن جائے گا ایکس اسکوئر اوور اے اسکوئر از اکول ٹو کاس اسکوئر تھیٹا اور یہ بن جائے گا وائی اسکوئر اوور بی اسکوئر از اکول ٹو سائن اسکوئر تھیٹا ہم ان دونوں
इक्वेशंस को इक्वेशन को ऐड कर देते हैं, ठीक है। तो ऐड करते हैं, ये बनेगा एक्स स्क्वायर ओवर ए स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर ओवर बी स्क्वायर इक्वल टू कॉस स्क्वायर थीटा प्लस साइन स्क्वायर थीटा। अब कॉस स्क्वायर थीटा प्लस एन स्क्वायर, ये मैं बनाना चाह रहा था कि ये आइडेंटिटी बन गई, तो इसको मैं एलिमिनेट कर सकते हैं, ठीक है। ये इज इक्वल टू वन होता है, इसीलिए हम लिख सकते हैं वन, ठीक है। तो ये बन गया एक्स स्क्वायर ओवर ए स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर ओवर बी स्क्वायर इज इक्वल टू वन, ठीक है। तो यही वो एलिप्स की इक्वेशन है जिसको हमने शो करना था कि हमारी पैरामेट्रिक इक्वेशंस रिप्रेजेंट करनी है, ठीक है। तो ये पार्ट भी यहाँ पर क्लियर हो गया, और थर्ड पार्ट पे आते हैं इस क्वेश्चन के। इस क्वेश्चन के थर्ड पार्ट में है कि इसमें भी हमें दो पैरामेट्रिक इक्वेशंस गिवन है, एक्स इक्वल टू ए सेकेंट थीटा और दूसरी जो है वाई इक्वल टू बी टेंजेंट थीटा, ठीक है। हमने कहा गया है कि ये दोनों पैरामेट्रिक इक्वेशंस हमें शो करना है कि एक हाइपरबोला की इक्वेशन को रिप्रेजेंट करते हैं। हाइपरबोला की इक्वेशन क्या है, एक्स स्क्वायर ओवर ए स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर ओवर बी स्क्वायर इज इक्वल टू वन, ठीक है। इस इक्वेशन को प्रेजेंट करते हैं ये दोनों पैरामेट्रिक इक्वेशन, ये हमें शो करना है। तो हम ऐसा करते हैं कि इन इक्वेशंस को लेकर चलते हैं, ठीक है। इनमें पहले डिफरेंस देख लेते हैं कि डिफरेंस क्या है सीकेंट थीटा और टैन थीटा के डिफरेंस, बाकी एक्स वाई और ए बी इसमें भी आ रहे हैं और दोनों इक्वेशन भी अभी आ रहे हैं, ठीक है। सीकेंट थीटा और टैन थीटा को हम एलिमिनेट कर लेते हैं, तो इस इक्वेशन में से क्या बनेगा, एक्स ओवर ए इज इक्वल टू सीकेंट थीटा और इस इक्वेशन में से बन जाएगा वाई ओवर बी इज इक्वल टू टेंजेंट ऑफ थीटा। इसमें भी हम कंपेयर नहीं कर सकते, ठीक है, कंपेयर करके कोई साइड भी इक्वल नहीं है। हम क्या करेंगे कि इसमें भी आइडेंटिटी बनाने की कोशिश करते हैं, ठीक है। दोनों इक्वेशंस का स्क्वायर ले लेते हैं, एक्स स्क्वायर ओवर ए स्क्वायर इज इक्वल टू सीकेंट स्क्वायर थीटा और इसका भी स्क्वायर ले लेते हैं, वाई स्क्वायर ओवर बी स्क्वायर इज इक्वल टू टेंजेंट स्क्वायर थीटा। अब देखें अगर मैं इस इक्वेशन में से इक्वेशन नंबर वन इसको नाम दे देता हूँ और इसको इक्वेशन नंबर टू कह देते हैं, तो इक्वेशन नंबर वन में से इक्वेशन नंबर टू को सब्ट्रैक्ट कर दूंगा, सब्ट्रैक्टिंग इक्वेशन टू फ्रॉम इक्वेशन वन, तो क्या होगा, तो बनेगा एक्स स्क्वायर ओवर ए स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर ओवर बी स्क्वायर इज इक्वल टू सीकेंट स्क्वायर थीटा माइनस टेंजेंट स्क्वायर थीटा, ठीक है। तो ये भी एक आइडेंटिटी है जो कि आप पढ़ चुके हैं फर्स्ट ईयर की मैथ्स में, ठीक है। सीकेंट स्क्वायर थीटा माइनस टेन स्क्वायर थीटा इक्वल टू वन होता है, इसकी जगह हम वन पुट कर सकते हैं। तो हमारे पास जो लेफ्ट साइड है वो उसी तरह से एक्स स्क्वायर ओवर ए स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर ओवर बी स्क्वायर जो कि इक्वल आ चुकी है वन, ठीक है। यही हमने प्रूव करना था इस पार्ट में। अब हम अपने क्वेश्चन नंबर एट पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट में हमें क्या कहा गया है और क्या फाइंड करना है, ठीक है। तो हमने कहा गया है कि प्रूव द आइडेंटिटीज, तीन आइडेंटिटीज हैं, ठीक है। पहला पार्ट है क्वेश्चन नंबर एट का, साइन हाइपरबॉलिक 2x इज इक्वल टू 2 साइन हाइपरबॉलिक x cos हाइपरबॉलिक x, ये हमने इस आइडेंटिटी को प्रूव करना है, ठीक है। तो हम ऐसा करते हैं कि यहाँ से राइट हैंड साइड को ले लेते हैं, टेकिंग राइट हैंड साइड जो कि है 2 साइन हाइपरबॉलिक x cos हाइपरबॉलिक x, ठीक है। तो इसमें हम देखें साइन हाइपरबॉलिक x की वैल्यू भी हमें पता है, cos हाइपरबॉलिक x की वैल्यू भी हमें पता है, ये हम इंट्रोडक्शन पार्ट टू में पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो वो हम पुट कर देते हैं इसमें, 2 into sin hyperbolic x की वैल्यू क्या थी, e power x plus e power x minus e power minus x divided by 2, ठीक है। ये sin hyperbolic x की वैल्यू है और cos hyperbolic x की वैल्यू क्या होगी, e power x plus e power minus x divided by 2। अब इनको आपस में मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये बन जाएगा 2 into e power x minus e power minus x into e power x plus e power minus x divided by 4, ये 2 तो इससे कैंसिल हो जाएगा, ठीक।
तो इसमें हमारे पास क्या बचा, e पावर x माइनस e पावर माइनस x, तो साथ में e पावर x प्लस e पावर माइनस x डिवाइडेड बाय 2। अब इसको देखें तो ये e a अगर इसको कंसिडर करें और इसको b कंसिडर करें तो ये क्या बन रहा है, a माइनस b a प्लस b, ठीक है। a प्लस b इनटू a माइनस b किसके बराबर होता है, हम फार्मूला पहले पढ़ चुके हैं, a स्क्वायर माइनस b स्क्वायर के बराबर होता है, ठीक है। मतलब कि e पावर x का स्क्वायर माइनस e पावर माइनस x का स्क्वायर और डिवाइडेड बाय 2 हो जाएगा, सही। अब ये क्या बन जाता है, e पावर 2x माइनस e पावर माइनस 2x डिवाइडेड बाय 2, जो कि इक्वल होता है साइन हाइपरबॉलिक 2x, ठीक है। तो होता है साइन हाइपरबॉलिक 2x, ये फार्मूला जो है साइन हाइपरबॉलिक 2x का, और साइन हाइपरबॉलिक 2x जो है वो हमारी लेफ्ट हैंड साइड है इस इक्वेशन की, जो जिसको हम प्रूव कर रहे हैं, सही है। तो साइन हाइपरबॉलिक 2x का लेफ्ट हैंड साइड, हम राइट हैंड साइड लेकर चले थे और वहां से हमने लेफ्ट हैंड साइड बना दी, तो हम मतलब कि आइडेंटिटी प्रूव कर चुके, ठीक। अब हम नेक्स्ट आइडेंटिटी पर जाते हैं, नेक्स्ट आइडेंटिटी क्या है, सेकंड पार्ट है क्वेश्चन नंबर 8 का, सेकंट हाइपरबॉलिक स्क्वायर एक्स इज इक्वल टू 1 माइनस टेंजेंट हाइपरबॉलिक स्क्वायर एक्स, ठीक है। सेकंट हाइपरबॉलिक स्क्वायर एक्स इज इक्वल टू 1 माइनस टेंजेंट हाइपरबॉलिक स्क्वायर एक्स, इस आइडेंटिटी को हमें प्रूव करना है। तो हम ऐसा करते हैं कि इसमें से भी राइट हैंड साइड ले लेते हैं, ठीक है। टेकिंग राइट हैंड साइड जो कि है 1 माइनस टेंजेंट हाइपरबॉलिक स्क्वायर एक्स, अब इसको हम लिख सकते हैं 1 माइनस टेंजेंट हाइपरबॉलिक एक्स का स्क्वायर, सही। तो टेंजेंट हाइपरबॉलिक एक्स की वैल्यू हमें पता है जो कि होती है साइन हाइपरबॉलिक एक्स ओवर कॉस हाइपरबॉलिक एक्स के बराबर, तो वो है e पावर x माइनस e पावर माइनस x डिवाइडेड बाय e पावर x प्लस e पावर माइनस x, सही हो गया। अब इसमें से देखें, अब इसका क्या था स्क्वायर, इसका भी हम स्क्वायर लिख लेते हैं, ठीक है। अब इसको हम सेपरेट करके भी लिख सकते हैं कि 1 माइनस e पावर x माइनस e पावर माइनस x का स्क्वायर डिवाइडेड बाय e पावर x प्लस e पावर माइनस x का स्क्वायर, तो इसका हम एलसीएम ले लेते हैं, इसको सॉल्व करते हैं, e पावर x प्लस e पावर माइनस x का स्क्वायर, और ये बन जाएगा e पावर x प्लस e पावर माइनस x का स्क्वायर माइनस e पावर x माइनस e पावर माइनस x का स्क्वायर। अब इसको हमें सॉल्व करना है, इसके स्क्वायर्स ओपन करने होंगे, ठीक है। तो उसके लिए हम फार्मूला अप्लाई करते हैं, ठीक है। a प्लस b का होल स्क्वायर बराबर होता है स्क्वायर प्लस b स्क्वायर माइनस है प्लस 2ab, ठीक है। वो हम अप्लाई कर देते हैं, e पावर x का स्क्वायर बन जाएगा प्लस e पावर माइनस x का स्क्वायर बन जाएगा प्लस 2 इंटू e पावर x इंटू e पावर माइनस x, ठीक है। इसी तरह से इसको भी हम अप्लाई करते हैं, e पावर x का स्क्वायर प्लस e पावर माइनस x का स्क्वायर माइनस 2 इंटू ए बी, ए है e पावर x और बी है e पावर माइनस x, और डिवाइडेड बाय सेम जो ऊपर था e पावर x प्लस e पावर माइनस x डिवाइडेड बाय का स्क्वायर। अच्छा, अब यहाँ से हम इस ब्रैकेट को ओपन करते हैं, e पावर x का स्क्वायर क्या होता है e पावर 2x, ठीक, प्लस e पावर माइनस x का स्क्वायर e पावर माइनस 2x बन जाएगा, और फिर प्लस 2 इंटू, ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं तो इनकी पावर्स हैं वो ऐड हो जाएगी e पावर x माइनस x, सही। अब ये ब्रैकेट भी ओपन कर देते हैं, e पावर 2x माइनस e पावर माइनस 2x प्लस 2 e पावर x माइनस x डिवाइडेड बाय e पावर x प्लस e पावर माइनस x का स्क्वायर। अब यहाँ से देखेंगे ये पॉजिटिव टर्म है और ये नेगेटिव टर्म है, ये आपस में कैंसर, ये भी दोनों आपस में कैंसर, ठीक है। तो जो बाकी हमारे पास बचा यहाँ पर वो है e पावर x माइनस x, मतलब तो 2 e पावर 0, e पावर 0 क्या होता है 1 के इक्वल होता है, ठीक है। किसी भी चीज की पावर 0 हो वो 1 के इक्वल होती है, तो 2 इंटू 1 इज 1, इसी तरह से ये भी 2 हो जाएगा डिवाइडेड बाई
e पावर x प्लस ई पावर माइनस x का स्क्वायर। तो इसको देख सकते हैं 4 डिवाइडेड बाय e पावर x प्लस ई पावर माइनस x का स्क्वायर। तो 4 का हम देख सकते हैं 2 का स्क्वायर होता है, ठीक है, 2 डिवाइडेड बाय e पावर x प्लस e पावर माइनस x का स्क्वायर। मैंने होल स्क्वायर में लिख दिया। अब यहां से देखेंगे जो स्क्वायर के अंदर जो टर्म है e पावर 2 ओवर e पावर x प्लस e पावर माइनस x, वो किसके इक्वल होता है, सेकंड सेकंड हाइपरबोलिक x, ठीक है। तो सेकंड हाइपरबोलिक x का स्क्वायर बन जाएगा, तो मतलब ये सेकंड हाइपरबोलिक स्क्वायर x। और हम अपनी इक्वेशन देखें तो वो है लेफ्ट हैंड साइड ऑफ दिस इक्वेशन, ठीक है। तो यहां से तो देखो हम लेफ्ट हैंड साइड देख सकते हैं, हम राइट हैंड साइड को लेकर चले थे जो कि लेफ्ट हैंड साइड की इक्वल आ चुकी है, तो ये आइडेंटिटी भी प्रूव हो चुकी है, सही। तो इसी तरह से आप जो है बाकी आइडेंटिटी मतलब के पार्ट 3 इस क्वेश्चन का वो भी इस तरह से सॉल्व करेंगे, ठीक है। जो भी टेक्निक उसमें यूज हो रही होगी वो अप्लाई करके आप उस आइडेंटिटी को प्रूव कर सकते हैं। अब हम क्वेश्चन नंबर 9 पे आते हैं जो कि इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है। तो उसने कहा कि डिटरमाइन वेदर द गिवन फंक्शन f इज इवन और ऑड, मतलब कि हमें फंक्शंस गिवन है, हमें चेक करना है कि वो इवन फंक्शन है या फिर ऑड फंक्शन है। तो फंक्शन हमें क्या गिवन है, f ऑफ x, पहला पार्ट है f ऑफ x इज इक्वल टू x क्यूब प्लस x। इवन और ऑड चेक करने के लिए हमने इंट्रोडक्शन पार्ट 2 में देखा था कि इवन और ऑड हम पार्ट 1 में देखा था कि इवन और ऑड हम किस तरह से चेक करते हैं, x की जगह माइनस x पुट कर देखते हैं, अगर तो f of x के इक्वल ही आ जाता है तो वो इवन फंक्शन होता है, और x मतलब कि ये कंडीशन होती है इवन के लिए इफ f of माइनस x इज इक्वल टू f of x है तो ये इवन होता है, और इफ f of माइनस x इज इक्वल टू माइनस f of x तो वो फंक्शन ऑड के रहता है, ठीक है। तो हम इसको चेक करते हैं f of माइनस x इज इक्वल टू माइनस x का क्यूब प्लस इनटू माइनस x, सही। अब इसमें से जब हम इसको क्यूब ले लें तो माइनस x क्यूब माइनस x बन गया, इसमें से माइनस कॉमन ले लेते हैं, माइनस कॉमन लिया तो x क्यूब प्लस x बन गया, ठीक है, जो कि f of x के इक्वल है, सही। तो इसको हम देख लेते हैं माइनस पहले से मौजूद और ये x क्यूब प्लस x जो है वो f of x के इक्वल है, तो ये रख दिया f of माइनस x इज इक्वल टू माइनस f of x, मतलब कि ये वाली कंडीशन बन गई। तो इसका मतलब ये है कि ये फंक्शन क्या है, ऑड फंक्शन है। इसी तरह से हम जो है पार्ट 2 पर चलते हैं। पार्ट 2 में हमें फंक्शन गिवन है f of x इज इक्वल टू x प्लस 2 का होल स्क्वायर, तो ये अब इसमें भी हम उस तरह वही कंडीशन चेक करेंगे f of माइनस x इज इक्वल टू माइनस x प्लस 2 का स्क्वायर, और फिर इसमें से माइनस कॉमन लें तो क्या बनता है x प्लस x माइनस टू का इनका स्क्वायर, ठीक है। तो ये देखें ये बन जाता है x माइनस टू का स्क्वायर, जो कि f of x के भी इक्वल नहीं है और माइनस f of x के इक्वल भी नहीं है, ठीक है। इज नॉट इक्वल टू f of x एंड इज नॉट इक्वल टू माइनस f of x, तो फिर ये फंक्शन क्या है, नॉट इवन नॉर ऑड, ठीक है, ना ही वो इवन है फंक्शन और ना ही ऑड फंक्शन है, सही। इसी तरह से बाकी भी हम क्वेश्चन जो है पार्ट इस क्वेश्चन के वो इसी तरह से चेक करेंगे माइनस एक्स पुट करके, ठीक है। अगर तो f of x की इक्वल आ जाता है f of माइनस एक्स पुट करने से तो वो इवन फंक्शन होगा, और अगर तो माइनस f of x की इक्वल आ जाता है तो वो ऑड फंक्शन होगा। तो यहाँ पर हमारी एक्सरसाइज खत्म होती है 1.1।